जी हां दोस्तों, उत्तराखंड में कफ सिरप प्रतिबंधित। सरकार ने ले लिया बड़ा एक्शन। खांसी की दवा पर लग गया बैन। दगड़ियों, पूरी खबर को लेकर आया हूं कि आखिर कफ सिरप प्रतिबंधित कैसे हो गई, वो किस कंपनी की है, उसमें क्या खामियां देखने को मिली हैं, सब बताऊंगा आपको। खबर बेहद अहम है, बेहद जरूरी है आपके लिए दोस्तों, इसलिए अंत तक इस खबर के साथ, इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। नमस्कार, पहलाग में पंकज रौतेला, आप देख रहे हैं उत्तराखंड न्यूज। दोस्तों, खांसी आई और लोग पहुंचे दवा की दुकान पर, लेकिन अब वही दवाएं बन गई हैं खतरे की घंटी, जैसा हम देख रहे हैं बीते कुछ दिनों से लगातार। उत्तराखंड में कई कफ सिरप पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। वो सिरप जो सालों से घर घर की मेडिकल किट का हिस्सा थी, अब सवालों के घेरे में है। स्वास्थ्य विभाग ने क्यों लिया ये बड़ा फैसला? किन कंपनियों की दवाइयां बैन हो गई? क्या इससे आम लोगों की सेहत पर पड़ेगा असर? आज की ये बड़ी खबर जो लेकर मैं आपके लिए आया हूं, मेडिकल मिस्ट्री से पर्दा उठाने के लिए। दोस्तों, देश भर में खांसी जुकाम के लिए इस्तेमाल होने वाला ये कफ सिरप को लेकर चर्चा लगातार हो रही है। इतना ही नहीं, देश के कुछ हिस्सों में कफ सिरप से बच्चों की मौत से हड़कंप मचा। अधिकांश मामले सामने आए, जिससे पूरे देश में अफरा तफरी। और इस बीच खबर जो उत्तराखंड से आई वो ये कि कफ सिरप, जिसका नाम है रेस्पीफ्रेश TR, को प्रतिबंधित कर दिया गया। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि गुजरात में बने इस सिरप के सैंपल अधिकांश राज्यों की जांच में फेल हो गए। ऐसे में सतर्कता बरतते हुए उत्तराखंड में इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। विभागों से और सभी लोगों से ये अपील करना चाहती हूँ कि जो है कोई भी दवा जो है बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ना ली जाए। और कई लोग क्या करते हैं कि कफ सिरप ले लेते हैं, डॉक्टर उन्हें दे देता है, तो बच्चों को 4 दिन दवाई पिलाते हैं, उसके बाद क्या करते हैं कि दवाई को बंद करके रख देते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। डॉक्टर जो भी दवा देता है, प्रिस्क्रिप्शन देता है, तो 5 दिन की, 3 दिन की जिस तरीके से देता है, वो उतनी डोज पिलाने के बाद उसको फेंक दें, ना कि उसे रखने के बाद जो है फिर दोबारा से रिपीट करें। क्योंकि जो भी कफ सिरप होते हैं उनमें शुगर होता है, सॉल्वेंट होता है, तो उसमें जो है माइक्रोबियल कंटामिनेशन होने के पूर्ण चांसेस रहते हैं। तो ऐसे में जो है उसमें कुछ भी माइक्रोबियल ग्रोथ हो जाएगी और कुछ फंगस हो जाएगा, तो वो मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो हमें सभी को जो है ये चीज़ ज़रूरी जाननी है कि कोई भी कफ सिरप रखा हुआ नहीं यूज करना है, उससे फेंक देना है। बस निर्धारित पीरियड के लिए ही उसको यूज करना चाहिए। दोस्तों, अभी तक जो जानकारी मिली उसके मुताबिक देश भर के कई हिस्सों में कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले सामने आने पर पूरे देश में सनसनी। वहीं कफ सिरप को लेकर अलग अलग राज्यों में अलर्ट जारी किया गया। कफ सिरप की जांच के लिए लगातार सैंपल कलेक्शन हो रहा है, लैब भेजे जा रहे हैं सैंपल लेकर। इस बीच उत्तराखंड सरकार ने, उत्तराखंड स्वास्थ्य महकमे ने बच्चों की खांसी के सिरप कोल्ड्रिप और डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड की बिक्री पर रोक लगा दी। इसके साथ ही अलग अलग मेडिकल स्टोर और अस्पताल में छापेमारी कर 49 सैंपल जांच के लिए भेजे हैं। दरअसल दोस्तों, मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में सामने आने के बाद केंद्र सरकार ने एडवाइजरी जारी की थी, जिसके तहत 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप न देने और 4 साल से कम उम्र के बच्चों के मामले में विशेषज्ञ डॉक्टरों से सलाह लेने, सावधानी बरतने के निर्देश दिए गए थे। इतना ही नहीं, बल्कि गुजरात के अहमदाबाद में तैयार रेस्पीफ्रेश TR कफ सिरप को उत्तराखंड में प्रतिबंधित अब कर दिया गया है। गुजरात में बने इस सिरप के सैंपल कई राज्यों में फेल हुए, जैसा मैंने आपको बताया। और साथ ही यह भी बताऊं कि ड्रग डिपार्टमेंट ने प्रतिबंधित दवाओं पर सख्ती से अमल करते हुए सिरप के साथ ही पूर्व प्रतिबंधित की गई सभी दवाओं का स्टॉक चेक किया है। इससे पहले भी कई दवाएं प्रतिबंधित की गई हैं प्रदेश में। दुकानों से उन्हें हटाया जा रहा है। डॉक्टर से भी यह कहा जा रहा है, अपील की गई है, मशवरा दिया गया है कि प्रतिबंधित सिरप न लिखें आप किसी भी मरीज को। इसके अलावा केंद्र सरकार से बच्चों के लिए प्रतिबंधित कफ सिरप को लेकर गाइडलाइंस जो जारी हुई, उसके बाद उत्तराखंड सरकार काफी गंभीर नजर आई। कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि उत्तराखंड के अलग अलग जिलों में, हिस्सों में लगातार मेडिकल स्टोर्स पर छापेमारी हो रही है, जिसके तहत तमाम मेडिकल स्टोर में छापेमारी की कार्रवाई के बाद FDA यानी कि खाद्य सुरक्षा और औषधि प्रशासन विभाग अलग अलग टीमों के जरिए प्रदेश भर में औचक निरीक्षण कर रहा एक अभियान चलाया हुआ है।
इसी कड़ी में देहरादून की अगर मैं बात करूं तो औषधि विभाग ने कई मेडिकल स्टोर पर शिशु रोग अस्पतालों के मेडिकल स्टोर के निरीक्षण को लेकर बात की, जहां से पीडियाट्रिक कफ सिरप के सैंपल लेकर जांच के लिए राज्य औषधि प्रयोगशाला लैब भेजे गए हैं। दरअसल दोस्तों, एफडीए के आयुक्त आर राजेश कुमार, उनके निर्देश पर प्रदेश भर के सभी जिलों में यह सघन अभियान चलाया जा रहा है और विभाग का यह उद्देश्य है कि किसी भी मेडिकल स्टोर या अस्पताल में प्रतिबंधित, असुरक्षित या बिना अनुमति वाली दवाइयां न बेची जाएं, खासकर ये कफ सिरप, ताकि बच्चों की सेहत के साथ किसी भी प्रकार का खिलवाड़ ना हो जाए। तो अब अगली बार अगर आप भी दोस्तों खांसी की दवा लेने जा रहे हैं तो जरूर चेक करें, क्या जो उत्तराखंड स्वास्थ्य महकमे ने जिन दवाओं को बैन कर दिया वो दवाएं बेची तो नहीं जा रही हैं। सतर्क रहिएगा, क्योंकि जो दवा अब तक राहत देती थी वो अब हो सकती है सेहत के लिए खतरनाक, क्योंकि घंटी बज रही है। उत्तराखंड सरकार, उत्तराखंड स्वास्थ्य महकमे का यह फैसला केवल फार्मा कंपनियों के लिए नहीं है, बल्कि हर आम नागरिक को, मेरे और आपके लिए भी है। बड़ा संदेश है, जागरूक रहिए, सेहत से कोई समझौता मत कीजिए। साथ ही दोस्तों, मेरी भी कोशिश यही रहती है कि जब से ये मामला सामने आया है, मैंने हर अपडेट आप तक पहुंचाया है कफ सिरप को लेकर, देश भर में जो हुआ और उसके बाद जो उत्तराखंड में हुआ, समय समय पर सही और सटीक जानकारी देने की कोशिश करता हूं, ताकि आप न सिर्फ खबरों से जुड़े रहें बल्कि खुद को और अपने परिवार को भी सुरक्षित रखें। तो याद रखिएगा, दवा वही सही है जो जांची और परखी गई है, जिसको स्वास्थ्य महकमे ने हरी झंडी दी है। और अभी तो मौसम चेंज हो रहा है, सर्दियों की दस्तक, आहट दिखाई दे रही है, तो सबसे ज्यादा खांसी जुकाम के मरीज, बच्चे सामने आ रहे हैं। और ऐसे में कफ सिरप जो दवा होती थी इससे पहले, अब वो परेशानी का सबब बन रही है। तो मैंने बताने की कोशिश की कि कुछ दवाइयां की कंपनियां जो उत्तराखंड में सप्लाई करती थी दवाइयां, खासकर गुजरात की कंपनी की दवाई, उसको बैन कर दिया गया है प्रदेश में, ये बताने की कोशिश। और जब भी आप मेडिकल स्टोर पर जाएं तो जांच जरूर लें, डॉक्टर आपको दवा कौन सी लिख रहा है और कौन सी दवा आप ले रहे हैं, क्या वो ये वाली कंपनियां तो नहीं है जिन्हें प्रतिबंधित कर दिया गया, जिनके सैंपल देश भर में सवालों के घेरे में हैं। तो दोस्तों, इस खबर को लेकर आपकी राय, अपनी राय मुझ तक साझा कीजिएगा कमेंट के जरिए, और खबर को शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइएगा कि प्रदेश में स्वास्थ्य महकमे ने एक बड़ा कदम उठाया है, उत्तराखंड सरकार ने एक बड़ा एक्शन लिया है कफ सिरप को लेकर। जो संदिग्ध कंपनियां थी उनकी कफ सिरप पर बैन लगाया है। मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सबका बहुत शुक्रिया। जय उत्तराखंड।